स्वास्थ्य चर्चा में खांसी, जुखाम, कफ बनना या सूखी जैसी भी है, आपको सीतोफलादी चूर्ण एक डिबिया ले आएं और उसको एक कटोरी के अंदर चाय का एक चम्मच डाल के और उसके अंदर आप शहद मिलाएं और बड़ा टेस्टी बनेगा। इसको सुबह, दोपहर और रात में सोते वक्त 3 दफ़े आप अगर 5 दिन चाट लेंगे तो आपकी खांसी गायब हो जाएगी और आपका खर्चा बच जाएगा। और इसका प्रयोग अगर आप लंबे समय भी करें तो एज टॉनिक बन जाएगा आपके लिए। इतनी बढ़िया चीज़ है ये।